अस्सलाम वालेकुम जी। माशाल्लाह से हमारे बड़े अच्छे भाई सैयद हमीदुद्दीन अल्हम्दुलिल्लाह से, जो कि गखड़ मंडी से बिलोंग करते हैं जी, अल्हम्दुलिल्लाह से 2 ब्लैक शामों की चीज़ें, ये वन ऑफ द बेस्ट एवर क्वालिटी, जो कि गोसिया फैंसी बर्ड वेट करवाने के बाद अपने कस्टमर को खूबसूरत क्वालिटी डिलीवर करते हैं। ये 2 ब्लैक शामों के खूबसूरत बच्चे माशाल्लाह से, जो कि हमीदुद्दीन भाई ने अल्हम्दुलिल्लाह से ऑलमोस्ट कोई आई थिंक सो 3 महीने आई थिंक सो हो गए हुए इन भाई को बुकिंग किए हुए। 2 ब्लैक शामों के चूजे इनके क्लियर हो रहे हैं और अभी इनको कार्गो होने वाले। हमीद भाई, मेरी बेस्ट विशेष आपके लिए, जो आपने गोसिया फैंसी बर्ड की बिजनेस चेन में एंट्री ली। अल्लाह पाक आपके लिए उसमें हर तरह से जाने फरमाए। जज़ाकल्लाह।